As they say in Alice in Wonderland, it gets curiouser and curiouser. We are awaiting court judgment tomorrow, and I don't want to speak anything to do with the merits of a court matter. One of the things which has been pointed out in the public domain is that a letter with many signatures was taken by a particular gentleman to help in claim to form government without any opening paragraph, without any covering words, without anything to indicate that the people whose signatures were below were supporting. Now, in that line of bizarre things happening, brazen things happening which are utterly immoral, unconstitutional, illegal, and indeed shameful, we have yet another example which has come in the public domain a few minutes or maybe 1 hour ago. That is a official Government of Maharashtra communique issued a short while ago, signed by the DIG Anti-Corruption, to the effect that approximately 9 cases of corruption, all relating to the so-called irrigation scam in Vidarbha region, shall stand closed forthwith. We all know the person about whom and to whom these cases relate. We also know that he appears to be in a minority of one when he supported the chief ministership of Mr. Fadnavis a few days ago. Now, to issue this government communique officially on 25th, that is today, Monday, is the most brazen, most shameful act of, I would say, conspiracy, corrupt practice, one can say quid pro quo, unheard of in the annals of even the levels to which certain parties have stooped. It is reprehensible, we condemn it, it makes good all the points we have made, it shows the desperation by hook or by crook, and more by crook and less by hook, of the ruling party in somehow, by corrupt and illegal means, to form a government. It shows corrupt motives, it shows inducements, and it blows to smithereens every letter and spirit of the Indian Constitution. I think its brazenness is matched only by the brazen actions taken by the same party and the same individuals right through the last 2 or 3 days. And we are shocked, we condemn it, and we hope and trust the whole nation and all the relevant authorities will take note of this totally indefensible action. Thank you. आप सब जानते हैं कि महाराष्ट्र में सरकार बनाने की जो कवायद चल रही है, जो मामला अब सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा है, जिसका अंतिम फैसला कल 10:30 बजे सुनाया जाएगा, उस मामले की एक और नई कड़ी सामने आई है। महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस की सरकार पूरी भ्रष्टाचार के आधार पर बनी हुई है। एक तरफ ब्लैकमेल और दूसरी तरफ इंड्यूसमेंट देकर लोगों को तोड़ा जा रहा है, और इसीलिए शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस पार्टी ने दलील पेश की है कि तुरंत महाराष्ट्र में फ्लोर टेस्ट कराकर असलियत जान ली जाए कि किसके पास अक्सरियत है, किसके पास बहुमत है। इसका फैसला कल 10:30 बजे सुनाया जाएगा, लेकिन आज नैतिकता की एक नई पहचान देते हुए महाराष्ट्र शासन, जिसके आज टेम्पररी मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस है, उस महाराष्ट्र शासन ने आज की तारीख में एक फैसला लिया है। आप सब जानते हैं कि महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा इरिगेशन स्कैम
की जांच चल रही है, विशेषकर विदर्भ विभाग के जो विदर्भ इरिगेशन महामंडल है, जिसमें कि बेमला खड़कपूर्णा जैसे प्रोजेक्ट है, गोसी खुर्द जैसे प्रोजेक्ट है, इसके जांच एंटी करप्शन ब्यूरो मार्फत कई दिनों से चल रही थी। आश्चर्य की बात है कि आज की तारीख में 25 नवंबर को एंटी करप्शन ब्यूरो के माध्यम से एक नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसके चलते विदर्भ इरिगेशन कॉरपोरेशन के 9 प्रोजेक्ट के जो एंटी करप्शन की जांच हो रही है, उसमें आज क्लीन चिट देते हुए ये सभी फाइलें बंद कर दी है, क्लोज कर दी है, और उसमें कहा है कि अगर अधिक कुछ जानकारी मिलेगी तो इनको फिर से ओपन किया जाएगा। यानी ये पूरा जो मामला है, ये सरकार बनाने में मदद करने के लिए एक क्विड प्रो को के रूप में सामने आया है, और भारतीय जनता पार्टी की, नरेंद्र मोदी और अमित शाह के सरकार की नैतिकता की नई पहचान है। मैं समझता हूं कि भारतीय राजनीति में नैतिकता की इतनी गिरावट पहले कभी नहीं देखी गई थी, और इसीलिए महाराष्ट्र की जनता ने, महाराष्ट्र की कांग्रेस पार्टी और सभी दलों ने इस भ्रष्ट भारतीय जनता पार्टी के सरकार को, भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की सरकार को रोकने के लिए हमने शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन बनाने की पेशकश आज राज्यपाल महोदय से की है। यही कारण है कि अब महाराष्ट्र की जनता, महाराष्ट्र का किसान, महाराष्ट्र के युवा जो नौकरी के खोज में घूम रहे हैं, अब नहीं सहन कर सकते देवेंद्र फडणवीस सरकार। और मैं पूरी पुरजोर तरीके से ये जो इरिगेशन स्कैम बंद किया गया है, जो क्लीन चिट दी गई है, उसका पूरा निषेध करता हूं, और मैं गुजारिश करता हूं कि इसकी सारी जानकारी, इसके सारे कागजात आम तौर पे खुले कर देने चाहिए, पब्लिक कर देने चाहिए। धन्यवाद। देखिए, मेरे लिए उचित नहीं है कि मैं मेरिट्स के ऊपर अपनी कोई मत रखूं। ये आज निलंबित कर लिया है उच्चतम न्यायालय ने अपने समक्ष, और कल तक आपको इंतज़ार करना चाहिए। जो दलील है मेरी, मैं सिर्फ दलील की बात कर रहा हूँ, वो सार्वजनिक रूप से आपको मालूम है। इसका निर्णय क्या करती है, उच्चतम न्यायालय निर्णय करेगी। हमने ज़रूर दलील की थी, मैंने खुद ने की थी, कि जब ये बार बार मांग कर रहे हैं कि फ्लोर टेस्ट के पहले एक स्पीकर चुनावित हो, और स्पीकर उसके बाद आम प्रक्रिया के अंतर्गत एक्शन ले, ये पहले ये निराधार है, क्योंकि इसके पहले कभी भी किसी निर्णय में, किसी प्रक्रिया में ऐसा नहीं किया गया था। ये ऐसा इसलिए नहीं किया गया था कि अगर स्पीकर फ्लोर टेस्ट के पहले चुनावित हो जाता है, और उसके बाद जिस व्यक्ति ने हमारे अनुसार गलत रूप से एक बहुमत, एक इमेजिनरी बहुमत बनाया गया है, एक नॉन एग्जिस्टेंट बहुमत का दुरुपयोग किया गया है, वो जानबूझकर 10वें शेड्यूल का दुरुपयोग करता है और डिस्क्वालीफाई करने का प्रयत्न करता है, तो ये कानून का मजाक हो जाएगा। इसलिए हमने कहा है कि जो हमेशा से स्थापित प्रक्रिया है, हमेशा ऐसे स्थितियों में एक जो शब्द है प्रो टेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है, और उसका सिर्फ एक ही काम होता है कि वो फ्लोर टेस्ट तुरंत पहला सोल एजेंडा के अंतर्गत करवाए। देखिए, रोचक बात यह है कि जहाँ तक मैं जानता हूँ, पहली बार इतिहास में हुआ है कि माननीय गवर्नर की किसी कोई भी औपचारिक दस्तावेज हमारे समक्ष, हमारे क्या आपके समक्ष भी नहीं आया है। आज तक प्रेस ने संज्ञान नहीं किया किसी ऐसे दस्तावेज का। ये मैं सिर्फ इस आधार पर कह सकता हूँ कि आज दलीलों के दौरान उच्चतम न्यायालय में जो कागज दस्तावेज दिए गए, जो सेक्रेटरी ऑफ द गवर्नर के लिए पेश हो रहे थे श्री मेहता, उन कागजों में कहीं जिक्र आया है, जो कि हमें सिर्फ वार्तालाप के दौरान उच्चतम न्यायालय में मालूम पड़ा। इससे ज़्यादा कोई संज्ञान सार्वजनिक या औपचारिक नहीं है, लेकिन अगर ये प्रश्न आया है बेंच से, और अगर ये प्रश्न उन दस्तावेजों के आधार पर है, तो ये मैं समझता हूँ रीजनेबल तरीका है मानने का
कि ये 14 दिन दिए गए हैं शनिवार से। आई डोंट थिंक वी हैव टू गो एंड ट्रेवल डाउन दैट रूट। द पॉइंट बीइंग मेड बाय मी एंड माय कॉलीग इज सिंपल, फॉरगेट व्हाट वी विल डू, फॉरगेट व्हाट यस्टरडे हैपेंड और व्हाट विल हैपन टुमारो, प्लीज सी व्हाट हैज हैपेंड टुडे। आई थिंक यू आर अंडर एस्टिमेटिंग द एक्सटेंट ऑफ द ब्रेजननेस एंड शेमलेसनेस। हियर यू हैव अ बिग कंट्रोवर्सी, यू हैव द होल कंट्री वॉचिंग, यू हैव द सुप्रीम कोर्ट इन एक्टिव साइजन ऑफ द मैटर। द होल इशू इज नॉट टू डू थिंग्स विच विल क्रिएट नॉन लेवल अनइवन प्लेइंग फील्ड्स, नॉट टू हैव क्विड प्रो क्वोस, एंड येट विदाउट फियर ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज, विदाउट एनी शेम, विदाउट इवन थिंकिंग दैट दिस कुड बी अ वेरी सीरियस थिंग। समबडी गोज ऑन द मंडे 25th ऑफ नवंबर and declares proudly through a government official, and as my friend very importantly said, the temporary chief minister is the person in control of the state. So under that person's auspices, the state government issues a letter giving a clean chit. I think it smacks, it doesn't require any proof, it smacks of corrupt motives and terrible quid pro quos. But why the irrigation scam was delayed in your time? That's not the issue today. Did any government ever, Congress or non-Congress, have the guts to do this under the nose of the Supreme Court proceedings? That's the issue. Thank you. Thank you.